बदलते मौसम का असर सबसे पहले बच्चों पर पड़ता है। ठंड के शुरू होते ही और इस पोल्यूशन के बीच में बच्चों को खांसी बहुत जल्दी हो जाती है। उस खांसी की वजह से वो पूरे दिन इरिटेट रहते हैं, ना ढंग से खाते हैं और ना सोते हैं, जिससे बच्चों के साथ साथ उनकी माँ भी परेशान हो जाती है। लेकिन अब हर माँ की इस दुविधा को दूर करने के लिए आया है बेबी ऑर्गेनो का कंठप्राश, जिसमें पुष्कर मूल और अम्बा हेल्दी है। ये 100% आयुर्वेदिक है। इससे खांसी तो ठीक होगी ही, लेकिन जो इरिटेशन होती है वो भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी और साथ ही ब्रीथिंग लेने में भी जो दिक्कत होती है वो भी ठीक हो जाएगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस कफ सिरप का टेस्ट भी बहुत अच्छा है, जिससे बच्चे लेने में नाटक नहीं करेंगे और खुशी खुशी पी लेंगे। इस कंठप्राश को लेते ही बच्चे में आपको जल्दी आराम दिखेगा और साथ ही उनकी जो एनर्जी है वो भी आपको वापस लौटती दिखेगी।